नमस्कार दोस्तों, मैं हरीश यादव स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल पर मेरे सभी किसान दोस्तों का। आज मैं अजमेर डिस्ट्रिक्ट में हूं और मैं शिवराज सिंह जी के यहां पर आया हुआ हूं और मैं इन्हीं से जानूंगा कि ये क्या करते हैं, है ना, इन्होंने कैसे बकरी पालन करना शुरू किया। तो सर, स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर आपका। बहुत बहुत धन्यवाद हरीश जी। जी मैं शिवराज सिंह जाकुलाई मेरा गांव का नाम है। जी अजमेर जिले के रूपंगढ़ तहसील में जी जी मेरा गांव आता है जी और केंद्र सरकार का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है ग्रीन टेक मेगा फूड पार्क जो है उससे ठीक 5 किलोमीटर दूर अभी हरीश जी मैं आपसे बात कर रहा हूँ। जी जी मेरा गांव जाकुलाई जो जैसे भी मैंने आपको बताया। जी मैं एक टीचर हूँ, प्राइवेट सेक्टर में मैं जॉब करता हूँ, टीचिंग कॉलेज में पढ़ाता हूँ, बड़े बच्चों को पढ़ाता हूँ और साथ में मैं बकरी पालन करता हूँ। जी जी। तो और सर, कब से बकरी पालन कर रहे हैं? सर मुझे साल भर हो गया है। जुलाई में मैंने शुरू किया था, जुलाई 2019 में, अभी साल भर मुझे लगभग हो गया है। तो कैसे सर, आपका तो एक टीचिंग प्रोफेशन है और फिर बकरी पालन की तरफ कैसे रुझान आया आपको? कैसे लगा कि मैं भी बकरी पालन कर सकता हूँ? हाँ। क्योंकि मेरे साथ बहुत सारे नए किसान दोस्त लोग जुड़े हुए हैं, जैसा कि मैंने बताया। तो वो अक्सर इन्हीं फील्ड से, जिनकी इनकम थोड़ी सी कम है, वो अक्सर अपना कुछ व्यवसाय शुरू करने के लिए एक बकरी पालन को बहुत अच्छा विकल्प मानते हैं। तो आपका या आपकी राय क्या है इसके बारे में? आपने कितना इसको सही माना कि यार, अगर कोई भी इस वर्ग से या इस छोटी इनकम से भी अगर आकर बकरी पालन करना चाहता है, तो क्या लगता है आपको इसके बारे में? बिल्कुल हरीश जी, मैं ये मानता हूँ कि मैं एक अच्छी जॉब कर रहा हूँ और उसके बावजूद भी मैं बकरी पालन कर रहा हूँ। तो मैं किसान दोस्तों से ये कहना चाहूँगा कि मैं एक टीचर हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि मैं किसान नहीं। हाँ जी। मेरे फादर साहब किसान थे, आज वो मैं दुनिया में नहीं है, जी लेकिन वो किसान थे तो मैं भी किसान बन सकता हूँ। और मैं टीचर के साथ किसान बनना अपना सौभाग्य मानता हूँ जी कि मैं एक किसान हूँ जी और मैं बकरी पालन यहाँ पर कर रहा हूँ। और मेरे को 1 साल का मेरा ये अनुभव है कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। क्यों? क्योंकि सुबह और शाम में फ्री रहता हूँ सर, बड़ी आसानी से मैं मैनेज कर लेता हूँ। दिन में जो है मैन पावर के रूप में आप मेरी हेल्प करते हैं, जी आप हेल्प करते हैं, ये बकरियां बाहर ले जाते हैं। दिन में जब भी मैं 2:30-3 बजे फ्री होके आता हूँ, आराम से छोटे किड्स जो होते हैं उनकी पूरी व्यवस्था करता हूँ। तो एक जॉब करता हुआ कोई बकरी नहीं पाल सकता, मैं इसको कोई इश्यू नहीं मानता हूँ। मैं तो ये मानता हूँ कि आराम से कोई कर सकता है। क्यों? क्योंकि हम हिंदुस्तानी हैं और सबसे पहले हम किसान हैं। हमारी पूरी अर्थव्यवस्था जो है, पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था हमारी प्राथमिक क्षेत्र, जिसको हम एग्रीकल्चर, जिसको हम पशुपालन बोलते हैं, उसी के ऊपर टिकी हुई है। तो मुझे तो एक सौभाग्य मानता हूँ, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं एक किसान हूँ और मैं बकरी पालन कर रहा हूँ सर। तो सर, शुरुआत में कितनी बकरियों के साथ आपने फार्म शुरू किया? आज तो जैसे मुझे काफी बकरी, छोटे बच्चे और काफी 2 ब्रीड 3 ब्रीड बकरियां दिखाई दे रही हैं इसमें। तो आपने फार्म बनाया, क्या इन्वेस्टमेंट लगी आपके उस टाइम पर, है ना? कैसे इसको मैनेज किया सर? थोड़ा सा इसके बारे में जी बताएं। जी जी हरीश जी, सुनिए, मैं एक्चुअल में क्या था कि मेरे पास 2 बकरियां थी। जी मैंने उन 2 बकरियों का 2 साल से उनको रखा, उनका रिजल्ट देखा। हाँ जी मेरे को लगा कि भाई ये बकरियां अपन को दूध भी पिला गई और जो इसके ऊपर खर्चा हुआ वो खर्चा इसके जो है मेल से निकल गया। तो अगर हम इसको बड़े स्तर पर करें जी तो शायद मुझे फायदा हो सकता है। तो सबसे पहले मैंने 2 के बाद में 2 और देसी बकरी लेके आया। टोटल 4 बकरी मेरे पास हुई। 4 बकरी के बाद में फिर मैं सिरोही, जिसको आप बोलते हो, जी जी सिरोही नस्ल की 5 से 7 बकरी लेके आया। 5। हाँ जी। बहुत अच्छा पॉइंट ऑफ व्यू रखा सर ने। बहुत सारे किसान दोस्त लोग अक्सर मेरे से ये सवाल करते रहते हैं और हर एक वीडियो में मैं बताने की कोशिश करता हूं कि सर का जैसा एक्सपीरियंस था कि उन्होंने पहले छोटे स्तर पर शुरू किया, देसी बकरी रखी, उसका रिजल्ट लिया, फिर उसके बाद उसे बड़े पैमाने पर किया। तो जो भी किसान भाई अभी इस वीडियो को देख रहे हैं और वो जरूर अगर बकरी पालन करना चाहते तो पहले छोटे स्तर पर एक प्रैक्टिकल अनुभव जरूरी है, वो ले, फिर उसके बाद उसे बड़े पैमाने पर करने की कोशिश करें। जी सर। हरीश जी, एक्चुअल में क्या होता है कि अभी मैं आपके सामने बैठा हूँ और जींस पैंट पहन रखी है, कोटी पहन रखी है, पेन लगा रखा है, लेकिन
मैं किसान दोस्तों से ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप बकरी पालन या कोई भी फार्मिंग करना चाहते हो जी तो सबसे पहले आपको जो है, अगर बकरी पालन करना चाहते हो तो आपको मींगनी उठाना सीखना पड़ेगा जी जी इसके साफ सफाई के लिए। और मेरे आप मैन पावर के रूप में काम करते हैं, आप मेरे अंकल हैं, अभी काम करते हैं। मैं प्रत्येक रविवार हाँ हाँ 3 घंटे इस बाड़े की सफाई में, इस फार्म की सफाई में मैं खुद करता हूँ। जी तो आप तो आज तो मुझे आपको लग रहा है कि मैं आराम से जींस पैंट पहन के बैठा हूँ। उस दिन आप मेरे को मिलोगे तो मैं ऐसा लगूंगा कि यार वास्तव में कितनी धूल उसने लगा रखी है। तो इसलिए मेरा पहला कहना यह है कि जो ये चाहता है कि बकरी पालन करें तो सबसे पहले उसमें ये होनी चाहिए कि वो अगर इसके साफ सफाई का काम कर सकता है या एक किसान के रूप में रह सकता है तो सबसे पहला काम तो उसको ये सीखना चाहिए कि वो इन जानवरों के बीच अपने आप को ये बड़ा नहीं समझे, इनको एक प्यार से प्रेम से इनके साथ रह सके और दुनिया क्या कहती है उसको छोड़कर पूरा काम कर सके तो वो ज्यादा सफल हो सकता है। ये मेरा मानना है। तो सर शुरुआत कितनी बकरियों के साथ की आपने? मैंने बताया ना सर, शुरुआत मेरे पास 2 बकरी थी। नहीं मतलब फिर जब आप फार्म के रूप में लेकर आए उस टाइम पर? हाँ, फार्म के रूप में लेके आया। उसके बाद में मैंने सर थोड़ा सिरोही लाने के बाद में फिर मैंने अपना ब्रीड चेंज किया जी डाला। नया चेंज तो नहीं है, नया डाला और वो है सोजत। और सोजत में मैं 10 बकरी लेके आया और एक बकरा जो आपको दिखाई दे रहा है ये मैं लेके आया और इसका भी रिजल्ट बहुत अच्छा अभी मुझे लग रहा है। जी जी ये अजमेरा जिसको देसी बकरी, ये मेरी पहली बकरी है जिसने ये मतलब एक माँ के रूप में मेरे लिए एक प्रेरणा स्रोत के रूप में है। आज आपको ये लग रही है लेकिन ये शुरुआत करवाने वाली बकरी है जी आपके सामने जो बैठी है। तो सर शुरुआत में कौन कौन सी चुनौतियां आई? क्योंकि अक्सर किसानों के साथ बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, वो शुरुआत में ही छोड़कर है ना कुछ महीनों करता है, कुछ महीने करता है, फिर उसको काफ़ी परेशानी फीडिंग से हो जाती है, उसको मैनेज नहीं कर पाता है। थोड़ा सा इसके बारे में आप प्रकाश डालिए ताकि जो भी किसान भाई इस वीडियो को देख रहे हों वो काफ़ी प्रोत्साहित हों कि यार शुरुआत में किस किस चुनौतियों को हमको सामना करना पड़ेगा, जैसा कि आपने किया, उसके बारे में थोड़ा सा। हाँ बिल्कुल, देखिए किसी भी चीज़ की आप शुरुआत करोगे तो समस्या तो आएगी जी। लेकिन मेरा ये मानना है जी कि आदमी को समस्या का समाधान ढूंढना चाहिए, हाँ, उस समस्या से घबराना नहीं चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। मैंने भी जब शुरुआत की समस्या आई, क्योंकि मेरे को तो जब शुरुआत की दूध निकालना भी नहीं आता था सर। जी जी। और मुझे कुछ ब्रीड के बारे में नॉलेज भी नहीं था, लेकिन मैंने देसी बकरी का रिजल्ट देखा और फिर मैंने इस तरह से सोचा कि भाई अगर काम कर सकते हैं तो मैंने किया। समस्या आएगी, चाहे आप कोई सा भी काम कर लो, आपको समस्या का समाधान ढूंढना है और जो समाधान आप ढूंढ लेते हो उसके लिए आपको कितनी भी कठिनाई उठानी पड़े जी उसको आपको इग्नोर करना पड़ेगा। समस्या का समाधान ढूंढिए, सब चीज का सोल्यूशन निकल जाएगा। तो सर मैं थोड़ा सा इसमें और आगे बढ़ते हुए ये जानना चाहूँगा कि अभी आपका क्या प्लान है सर? फ्यूचर प्लान में आपने क्या रखा है? आपने 2 ब्रीड रखी हुई है, सिरोही रखी हुई है और सोजत रखी हुई है, और फिर आप बोल रहे हैं कि मुझे देसी के साथ भी काम करना है, जैसे कि मेरी आपसे चर्चा हो रही थी तो आपने बोला कि मुझे सर देसी के भी साथ काम करना है। तो किस ब्रीड के साथ आदमी जाए, किसान जाए, ताकि उसको काफी अच्छा रिजल्ट मिल सके? और आपके यहाँ पर क्या रिजल्ट है इसका? देखिए सर, मेरा आप देसी की, सिरोही की और सोजत तीनों की बात करेंगे तो मेरे साथ तो ये मान लीजिए भगवान ने बहुत अच्छी कृपा रखी है कि तीनों का रिजल्ट बहुत अच्छा आ रहा है। रही बात मेरा, जो आपने फ्यूचर प्लानिंग पूछी, तो मेरा फ्यूचर प्लानिंग है कि मैं देसी और सिरोही बकरी को सोजत मेल से क्रॉस कराकर एक क्रॉस ब्रीड तैयार करने में हूँ। उसका क्या रिजल्ट आता है वो तो मैं आपको आगे ही बता सकता हूँ। बाकी मैं क्रॉस ब्रीड तैयार करूंगा जिसमें मेल होगा सोजत का और देसी सिरोही और देसी बकरियां। सर ये ब्रीडर के बारे में थोड़ा सा बताइए, है ना? ये सोजत है ब्रीडर, बहुत अच्छा ब्रीडर है सर, और मेरे फार्म पर मैं लेके आया जब से लेकर आज तक बढ़िया अच्छी वो है, काफी लेंथ इसकी आप देख सकते हैं और बहुत बढ़िया है, मतलब बहुत अग्रेसिव है। ये सिरोही का है, इसका भी बहुत बढ़िया है। इसका कलर आप देखिए, क्योंकि कलर सिरोही में कलर मेन रहता है, तो मेरे हिसाब से तो मेरे लिए दोनों ही बहुत बढ़िया है। और अभी किसी तरह की कोई समस्या मेरे को नहीं आई। एक समस्या जरूर आई थी जिसमें एक समस्या जरूर आई हरीश जी मेरे साथ, और वो समस्या का कारण भी मैं ही था कि
बकरी ने बच्चा दिया, वो नाइट का समय था। और उसमें क्या था कि हमने थोड़ा उसके साथ संभालने की, एक बच्चा तो उसने दे दिया, एक बच्चा उसके पेट में रह गया। और वो सुबह मेरे को उस बकरी को खोना पड़ा। तो उसमें उस बकरी की कोई वो नहीं थी, कोई दिक्कत नहीं थी। दिक्कत हमारी थी कि हम जो है उसके जो है केयर टेक नहीं कर पाए। बाकी मेरे को आने के बाद में किसी तरह की कोई समस्या आई नहीं। जी जी ये है, और समस्या का समाधान ढूंढने की मैं हमेशा कोशिश करता हूँ। ये आपके सामने जो खड़ी है गुजरी नस्ल है, जो आजकल आप बताते हो, ये जो बकरी है ये गुजरी नस्ल है। अब इस गुजरी नस्ल को अभी मैंने जो है सोजत बकरे से क्रॉस कराया। इसका क्या रिजल्ट आता है वो आपको बिल्कुल बताएंगे जब भी आप मेरे पास जब आओगे। जी जी। तो ये थे हमारे शिवराज सिंह जी, जो जिन्होंने बहुत अच्छा एक डिटेल डिस्क्रिप्शन दिया अपने एक्सपीरियंस के बारे में। और मैं इनसे जुड़ूंगा, अभी इनके मैं ब्रीडर्स के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा जो डिटेल में आपको पता चले कि यार हमें ब्रीड सिलेक्शन के टाइम पर कैसी सावधानी रखनी चाहिए, है ना, क्या क्या चीज़ें हमें ध्यानपूर्वक रखना चाहिए ताकि हमसे कोई गलती ना हो और जो हम पूंजी लगा रहे हैं उसका सही से उपयोग हो। तो किसान दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। थैंक यू।